नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आपका एक और न्यू वीडियो के अंदर वापस। और आज की वीडियो के अंदर अपन बात करने वाले हैं कि यार आपके साउंड सिस्टम के अंदर बेसिकली जो टू वे साउंड सिस्टम होता है, जिसके अंदर एक ट्विटर और एक स्पीकर लगा हुआ रहता है, उसकी अगर आवाज़ ख़राब होती है तो उसके क्या मेन रीजंस हो सकते हैं। बेसिकली अपन आज स्पीकर को और ट्विटर को डीपली समझेंगे, जिसके अंदर अपन उसका वर्किंग देखेंगे एंड उसका आवाज़ ख़राब होने का मेन रीज़न क्या होता है वो समझेंगे। क्योंकि लोग बाग काफ़ी ज़्यादा मुझे पूछते हैं कि यार भाई मेरे स्पीकर की आवाज़ ख़राब हो रही है, आवाज़ फटती ज़्यादा है, ऐसे सारे रीजन है वो आज की वीडियो के अंदर आप अगर देख लेते हो वीडियो को पूरा, तो आपके साथ ये प्रॉब्लम्स होना बिल्कुल बंद हो जाएगी, इसकी मैं गारंटी देता हूँ। तो सबसे पहला कारण आता है आवाज़ फटने का। वो ऐसे नहीं बता सकते हैं कि एक ही मतलब पर्टिकुलर रीज़न नहीं है कि इसकी वजह से ही आवाज़ ख़राब होती है। सबसे पहले आप ये समझिए कि आवाज़ बनती कैसे है। आवाज़ बनने के लिए चाहिए रहता है आपको हाई, मिड और लो। ये तो हो गई कहने की बात, लेकिन असलियत में हमको ज़रूरत पड़ती है एक ट्विटर की, एक स्पीकर की, एक वूफर की या एक सब वूफर की, और ये सारों को मिलाते हैं तो आवाज़ तैयार होती है। उस आवाज़ का ख़राब होने के अंदर भी इन्हीं का योगदान होता है। अगर इन तीनों में से या चारों में से किसी ने भी सही से अपना काम करना बंद कर दिया तो आपकी आवाज़ ख़राब हो जाएगी। बेसिकली दिक्कत यहाँ पर ये आती है कि यार कोई भी दूसरी चीज़ होती है वो अपना काम करना बंद कर देती है, तो अपने को पता चल जाता है कि हाँ इसकी उम्र बीत गई है और अब हमको नई चीज़ लेके आनी है। उदाहरण देते हैं एक पानी की मोटर का। अगर पानी मोटर अपना काम बंद कर देती है, पानी फेंकना बंद कर देती है, तो अपने को समझ आ जाता है कि यार ये तो ख़राब हो गई है, या फिर हमको एक नई लानी है। काम तो ज़रूरत पता चल जाती है कि या तो हमको एक नई लेके आनी ही पड़ेगी या फिर इसको सुधरवाना ही पड़ेगा, ये हमको पता चल जाता है। लेकिन स्पीकर के केस में ऐसा नहीं होता है, साउंड ऑडियो के केस में ऐसा होता ही नहीं है। आपका कोई भी सिस्टम अगर ख़राब होगा, बेसिकली अगर एम्पलीफायर की बात करें तो वो जल जाएगा तो बात अलग है, लेकिन जो कंपोनेंट्स होते हैं उनका यार एक एज होता है, उस एज के बाद में वो पुराने होते जाते हैं और उसी एज को पता आपको रखना चाहिए। और वो पता ऐसे नहीं चलता है, उसके कुछ सिंबल्स होते हैं, कुछ साइंस होते हैं, जो साइन आपको ये ड्राइवर वगैरह प्रोवाइड करते हैं। जैसे कि मान लीजिए एक स्पीकर है, उसकी एज हो जाती है तो आपको पता चलने लग जाना चाहिए कि हाँ अब इसकी उम्र हो गई है, या तो इसको रिकॉन करवाना चाहिए या फिर मुझे नया लेना चाहिए। और अगर एक ट्विटर की बात करें तो एक ट्विटर की आवाज़ भी ख़राब होती है, तो वो क्यों होती है, उसकी क्या क्या रीजन है, वो सारा इस वीडियो के अंदर आपको क्लियर करने वाला हूँ। तो शुरुआत करते हैं। बेसिकली एक ऑडियो के अंदर, जैसे कि एक आवाज़ के अंदर अपने को 4 चीज़ों की मोस्ट ऑफ ज़रूरत होती है: ट्विटर, स्पीकर, वूफर, सब वूफर। आज की वीडियो के अंदर अपन केवल 2 की ही बात करने वाले हैं। 2 की बात अगर आप कमेंट करोगे तो अगली वीडियो में कर लेंगे, इसमें बचेगा आपको सब वूफर और वूफर। आज की वीडियो के अंदर बात करने वाले हैं केवल स्पीकर और ट्विटर के बारे में। तो ये दोनों भी ऐसा आप स्किप मत कर देना कि चलो वाह यार क्या बता रहा है, ये तो मैंने सुन रखा है। एक बार ध्यान से सुन लो, क्योंकि 2 घंटा 3 घंटा मैंने भी इसके ऊपर सोचा है और फिर वीडियो बना रहा हूँ, तो आप भी सुनोगे तो आपका भी फायदा ही होगा। शुरुआत करते देखो ट्विटर से। ट्विटर की आवाज़ कब ख़राब हो सकती है? आप एक बार खुद से दिमाग लगाओ कि ऐसा क्या होगा जब ट्विटर की आवाज़ ख़राब होगी। तो मैं आपको सिंपल सा एक रीज़न बताऊंगा, लेकिन उससे पहले आप ये समझ लो कि यार ट्विटर की आवाज़ ख़राब होने के पीछे मेन रीज़न हो क्या सकता है, क्योंकि एक ही रीज़न नहीं हो सकता है, काफ़ी ज़्यादा रीज़न हो सकते हैं। सबसे पहले आपको बताता हूँ ट्विटर का वर्किंग। ट्विटर का काम रहता है बेसिकली हाई फ्रीक्वेंसी निकालना, और वो हाई फ्रीक्वेंसी खुद से नहीं निकाल सकता है। ट्विटर एक वे है जो साउंड को प्रोनाउंस कर सकता है, प्रोड्यूस नहीं कर सकता है। वो केवल प्रोनाउंस कर सकता है, साउंड प्रोड्यूस करेगा आपका एम्पलीफायर, और एम्पलीफायर से स्पीकर या ट्विटर या वूफर या सबवूफर तक जो आवाज़ पहुंचेगी वो पहुंचेगी वायर के थ्रू। एंड यहाँ पे सब में होता क्या है, एम्पलीफायर फ्रीक्वेंसीज भेजता है तो वो मिक्सड अप फ्रीक्वेंसी भेजेगा। अगर बेसिकली एम्पलीफायर के अंदर क्रॉसओवर इनबिल्ट नहीं है तो वो फ्रीक्वेंसी को मिक्स करके भेजेगा। सिंपल भाषा में समझते हो तो यार हाई, मिड और लो तीनों फ्रीक्वेंसी एक साथ आएगी एम्पलीफायर से। आप ऐसा समझ सकते हैं कि एक वायर है जिसके अंदर से तीनों फ्रीक्वेंसी आ रही है, हाई भी आ रही है, मिड भी आ रही है और लो भी आ रही है। एंड आगे जाके आपको तीनों को अलग अलग रास्ते देने, मतलब कि तीनों को अलग अलग जगह भेजना है। क्योंकि जो ट्विटर रहता है बेसिकली उसको केवल हाई फ्रीक्वेंसी की ज़रूरत होती है, और जो आपका मिड रहता है, आपका स्पीकर रहता है, उसको केवल मिड फ्रीक्वेंसी की ज़रूरत होती है। एक लो रहता है, सबवूफर रहता है, वूफर रहता है, उसको केवल बेस की ज़रूरत होती है, लो फ्रीक्वेंसी की ज़रूरत होती है। और अगर ये तीनों फ्रीक्वेंसी तीनों के अंदर मिक्स होकर जाती है, मान लीजिए आपने कनेक्शन कर दिया सबवूफर के अंदर एक एम्पलीफायर से डायरेक्ट, बीच में कोई क्रॉसओवर दिया ही नहीं, तो वो जो तीनों फ्रीक्वेंसी है उसके अंदर मिक्स होकर जाएगी, तो वहाँ पे तीनों सिस्टम्स की आवाज़ ख़राब होगी। तो ये कॉमन रीज़न था। आपको अगर ओवरऑल सही से समझ में नहीं आया तो मैं बेसिकली एक ट्विटर को पकड़ के आपको समझाता हूँ। एक फ्रीक्वेंसी इधर से आ रही है जिसके अंदर 3 चीज़ें मिक्स है, हाई, लो, मिड, और इधर की साइड जा रही है वो भी तीनों चीज़ें जा ही रही है, हाई भी जा रही है, मिड भी जा रही है, लो भी जा रही है। बीच में कुछ ऐसा पार्ट लगा दें, ऐसा कैपेसिटर लगा दें जो 2 फ्रीक्वेंसी को फिल्टर कर सके, मतलब कि हाई को रहने दे, लो को हटा दे, मिड को हटा दे, और उस साइड जाके केवल हाई ही पहुंचे ट्विटर के पास। तो ये जो सेटअप बिल्ट होगा ये काफ़ी ज़्यादा बेटर होगा। उसके अंदर काम की चीज़ काम की जगह पहुंच रही है। हाई फ्रीक्वेंसी को ज़रूरत है हाई फ्रीक्वेंसी के पास जाने की, तो वो उसी जगह पहुंच रही है। दूसरी जो फ्रीक्वेंसी है उनको काट दिया जा रहा है, और वो काटने का काम करता है कैपेसिटर। इसलिए आपने देखा होगा ट्विटर के अंदर आपको हमेशा एक कैपेसिटर मिलता है, वो और किसी लिए नहीं होता है, वो केवल हाई फ्रीक्वेंसी को बचा के रखने, मिड और लो को काटने के लिए होता है। तो अगर वो कैपेसिटर का उम्र बीत गया, कैपेसिटर पुराना हो गया, कभी भी वो अपना काम करना बंद नहीं करेगा। वो क्या करेगा, उस हाई फ्रीक्वेंसी के साथ में लो भी भेजेगा, मिड्स भी भेजेगा,
सारी मिक्स फ्रिक्वेंसी आपके ट्विटर को जाएगी। जब आप आवाज़ बढ़ाओगे तो ट्विटर के अंदर डिस्टॉर्शन आना चालू हो जाएगा। और ये मेनली रीज़न होते हैं दो जो कि आपके ट्विटर की आवाज़ को ख़राब करते हैं। अब चलते हैं स्पीकर पे, और मैंने कुछ अच्छे यूनिक रीजन ढूंढे हैं तो उनकी भी बात करते हैं कि यार आपका स्पीकर का क्या रीज़न रहता है आवाज़ को ख़राब होने के अंदर। मैं आज तक भी किसी कमेंट को इग्नोर नहीं करता हूँ। अगर मुझे जवाब पता होता है मैं जवाब देता हूँ, नहीं पता होता है मना कर देता हूँ। एंड मेरे को जवाब ढूंढना होता है तो मैं थोड़ा वेट करता हूँ, यहाँ पे सून लिख देता हूँ कमेंट के अंदर, ताकि यार उस बंदे को भी इंतजार रहे कि मैं उसका जवाब दूंगा। तो एक भाई ने कमेंट किया था कि यार मैं आपकी वीडियो सेटिस्फाई नहीं हूँ, जिस वीडियो के अंदर मैंने ये बताया था कि यार स्पीकर की आवाज़ ख़राब क्यों होती है। उन्होंने उसके अंदर ये पॉइंट को ऊपर रखा कि यार आपने केवल एम्पलीफायर के सारे मतलब पॉइंट कवर किए, स्पीकर का पॉइंट कम कवर किया है, तो मैं इस वीडियो सेटिस्फाई नहीं। तो मैं बिल्कुल उनकी बात से एग्री करता हूँ। एंड इस वीडियो के अंदर मैं पॉइंट ऐसा लेके आया हूँ स्पीकर के लिए जो बेसिकली स्पीकर से ही कनेक्टेड है, वहाँ पे ऑडियो का कोई भी लेना देना नहीं है। अभी लाइव एग्जांपल के लिए मेरे पास यहाँ पे 2 ड्राइवर उपलब्ध हैं और इनको आप एक आइडियल स्पीकर मान सकते हो। बेसिकली ये 4.5 इंच का सब ऊपर है, लेकिन ये स्पीकर का वर्क कर सकता है, इसलिए इसको आप स्पीकर मान सकते हो। अब मैं इसकी मदद से आपको इजीली एक्सप्लेन करूंगा कि यार आवाज़ ख़राब क्यों होती है, यार आपके स्पीकर की आवाज़ ख़राब आखिरकार होती क्यों। सबसे पहला कारण आता है वो ये आता है कि यार आपका स्पीकर अगर पुराना हो चुका है, आपका स्पीकर या कोई भी साउंड सिस्टम ड्राइवर बहुत ज़्यादा टाइम तक पड़ा रह गया है, तो आवाज़ ख़राब होनी ही होनी है। वो चीज़ आप नोटिस करो या ना करो, थोड़े दिन बाद पता चलेगा, लेकिन आवाज़ ख़राब होगी। उसका मेन रीज़न क्या होता है? पहला रीज़न तो ये होता है कि यार आपका जो स्पीकर है या फिर वूफर है या फिर सब वूफर है या फिर कोई भी ड्राइवर है ट्विटर को छोड़ के, तो अगर वो पुराना है, पड़ा रह गया है, मिट्टी में पड़ा रह गया या फिर उसको काफ़ी ज़्यादा टाइम निकल गया है, तो सबसे पहला रीज़न ये आएगा कि यार उस पर डस्ट जमा होगी। और वो डस्ट कहीं ना कहीं जो आपका स्पीकर का मूवमेंट एरिया होता है, मतलब कि जैसे कि ये स्पीकर है अपने पास, तो इसका एक मूवमेंट एरिया होता है। जैसे कि ये आपको नीचे की तरफ दिख रहा होगा स्पाइडर, एक कॉन, एक मैग्नेट। अब ये मैग्नेट स्पाइडर इन दोनों के बीच में लगती है कोयल। उस कोयल के बीच में एक पोल होता है, बेसिकली उस पोल के अराउंड आपकी कोयल होती है, और कोयल और पोल के बीच में गैप केवल इतना सा होता है जिसमें ये कॉन को मूवमेंट मिल सके। अगर वो आपका गैप ज़्यादा है और उसके अंदर कहीं पर भी आपका कचरा वचरा फंस गया या फिर वो गैप काफ़ी ज़्यादा कम हो गया, मतलब कि जो गैप का एवरेज साइज़ है वो ज़्यादा गैप हो गया, इधर टेढ़ा मेढ़ा हो गया, कुछ भी ऐसा दिक्कत आया, तो आपका स्पीकर ख़राब होगा। और वो होता किस लिए? या तो डस्ट आएगी कॉन के अंदर और उस गैप के बीच में तो ख़राब होएगा, तो डस्ट के साथ में अगर कॉन मूवमेंट करेगा तो कर की आवाज़ आएगी, या फिर वो आवाज़ जो आ रही है वो साफ़ नहीं आएगी, थोड़ी सी खुरदरी, या फिर कह सकते हैं कि थोड़ी सी आवाज़ के अंदर आपको खराबी लगेगी। या फिर उसके साथ ये हो सकता है कि यार अगर आपका स्पीकर काफ़ी दिन तक पड़ा रह गया तो उसका स्पाइडर भी ख़राब होगा। अब स्पाइडर ख़राब कैसे होता है उसमें मैं थोड़ा सा अच्छे से ज्ञान देता हूँ आपको। मेरे पास एक स्पाइडर रखा होता है, लेकिन फिलहाल वो मिल नहीं रहा है क्योंकि मैं अपने घर का इधर उधर शिफ्टिंग वगैरह करने में लगा हुआ। व्लॉग चैनल पे आप देख सकते हैं पर्टिकुलर व्लॉग आ चुका है। और उसी के साथ में बात करते हैं कि स्पाइडर का आवाज़ ख़राब क्यों होता है। स्पाइडर का काम बेसिकली होता क्या है? स्पाइडर कोई ऐसा मतलब एक ऐसा ज़रूरी या फिर कह सकते हैं कि बिना काम के लिए नहीं लगा रखा है। उसका एक मेन रीज़न होता है, वो ये होता है कि यार आपका कॉन जो होता है वो मूवमेंट करता है कोयल की मदद से। कोयल, कॉन, स्पाइडर, मैग्नेट, आपका बास्केट सब लग के एक स्पीकर तैयार होता है। अब उसके अंदर से अगर आप स्पाइडर को हटा देते हो तो स्पाइडर का काम अगर हट गया तो आपका कॉन का आवाज़ आना ही बंद हो जाएगा। आवाज़ आएगा लेकिन बिल्कुल दबा दबा आएगा। क्यों? क्योंकि आपका जब कोयल वर्क करता है, जब कोयल बजता है, तो कोयल जैसे कि ये मैग्नेट है और ये आपका कॉन है, तो कॉन और मैग्नेट इन दोनों के बीच में काफ़ी ज़्यादा चीज़ें होती है। तो अब इसको मानते हैं अपन कोयल, ये आपका मैग्नेट। कोयल और मैग्नेट अगर एक डिस्टेंस से ज़्यादा करीब आए तो आपका आवाज़ दबेगा, एक डिस्टेंस से ज़्यादा ऊपर गए तो आपका आवाज़ दबेगा। उस डिस्टेंस को बराबर में रख के और स्पाइडर को चिपकाया जाता है, ताकि जब कॉन ऊपर की ओर उठे तो स्पाइडर उसको वापस नीचे की तरफ खींच ले, जब आपका कॉन नीचे की तरफ दबे तो स्पाइडर उसको वापस रीपोजिशन कर दे। बेसिकली स्पीकर का काम होता है कॉन को रीपोजिशन करना। और वो क्यों ज़रूरी होता है? क्योंकि आपका कॉन जब बजता है तो वो एक बार के लिए बजेगा तो ऊपर तो उठ जाएगा। बेस निकालने के लिए कॉन, आवाज़ निकालने के लिए कॉन ऊपर उठेगा या नीचे दबेगा, तो वो ऊपर तो उठ जाता है और नीचे भी दब जाता है, लेकिन वापस अपनी पोजीशन में कैसे आएगा? उसको अपनी पोजीशन में लाने का काम करता है स्पाइडर। ज्ञान मैं आपको क्यों दे रहा हूँ? क्योंकि स्पाइडर अगर अपना काम सही से नहीं करेगा, स्पाइडर लूज हो गया तो ज़्यादा जल्दी कॉन को वापस रिपोजिशन नहीं करेगा। जैसे कि आपका कॉन ऊपर उठा और जिस सेकंड के अंदर वो नीचे आना चाहिए, जिस मिली सेकंड के अंदर, वो नहीं आ पाएगा क्योंकि आपका स्पाइडर का जो पावर है वो कमज़ोर हो गया। तो वो कॉन को बिल्कुल धीरे धीरे नीचे लाएगा। जब वो कॉन नीचे की तरफ झटका खा के जाएगा तो वो कॉन को धीरे धीरे ऊपर की तरफ खींचेगा। ऐसा भी हो सकता है कि स्पाइडर लूज होने की वजह से वो जो कॉन है वो ज़्यादा नीचे तक टच होए और आपकी कोयल से भी आवाज़ आने लग जाए। और अगर ऐसा कोई भी दिक्कत चालू होता है तो 100% आपका स्पीकर जलेगा
या फिर उसकी आवाज़ इतनी ख़राब होगी कि आप उसको यूज नहीं कर सकते हो। तो होपफुली आपको ये वीडियो काफ़ी ज़्यादा अच्छा लगा होगा। इसके अंदर मैंने कोई भी ऐसा मार्केट वाला चीज़ को बिल्कुल भी नोटिस किया ही नहीं, मैंने केवल वो पॉइंट्स पे ध्यान दिया जो कि सही में आपके साथ हो सकते हैं और होते ही हैं, उनका मैंने यहाँ पे ध्यान रखा। और वीडियो आपको पसंद आया तो इसको लाइक शेयर और सब्सक्राइब जरूर से करना। मैं जोर दे के बोल रहा हूँ, आप लाइक भी करिए, सब्सक्राइब भी करिए और शेयर। आपका अगर कोई दोस्त वगैरह है जो ऐसे साउंड ऑडियो के अंदर इंटरेस्ट रखता है तो उसको भी जरूर से भेजना, काफ़ी ज़्यादा ज़रूरत है, क्योंकि आप अगर सपोर्ट नहीं करेंगे तो ऐसे वीडियोज़ में मैं ऐसे वीडियोस नहीं बना पाऊंगा। और व्लॉग चैनल जरूर से चेक करना, क्योंकि व्लॉग चैनल पे मैं डेली व्लॉग अब से ट्राई कर रहा हूँ एंड आपको डेली व्लॉग देखने को मिलेंगे। तो जो कोई भी व्लॉग के अंदर इंटरेस्टेड है वो व्लॉग चैनल चेक कर सकते हैं। तो मिलेंगे ऐसी किसी दूसरी वीडियो के अंदर।